अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। मैं मोहम्मद शाहद, उम्मीद है कि सब नई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे जी, शादाब रखे। ईद की आमद है जी माशाल्लाह। और जो दोस्त शौक़ रखते हैं कुर्बानी के लिए, उनके लिए हमने जो जानवर हमारी ईद के सेल के लिए हैं अजीज़ कैटल फार्म के, वो हमने साइड पे निकाले हैं। इनके रेट्स वगैरह जो है वो मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि जानवर काफ़ी हैं। जो आपको पसंद आता है आप उसका स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सअप करें। मेरा नंबर चल रहा है, कॉल भी है इस पर और व्हाट्सअप भी है। पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह इनकी डिलीवरी है। किसी भी सिटी में आप डिलीवर करवाएं। अजीज़ कैटल फार्म का ये अपना माल है, यानी कि ये हमने खुद तैयार किया अल्हम्दुलिल्लाह। और बड़े रीज़नेबल रेट में ये हमने सेल करने हैं, क्योंकि हमें प्रॉफिट का लालच नहीं है कि हमने प्रॉफिट करना है। ये हमारे जो मेंबर्स हैं, यानी कि जो चाहते हैं कि सेल आउट कर दें, तो उनके जो बछड़े हैं हमने निकाले हैं। कुछ यानी कि मड वाले थे जो हमारे 2 दांत हो गए, वो भी हमने निकाले हैं। जानवर आपको स्टेप बाय स्टेप अभी चेक करवाते हैं। बाकी नंबर चल रहा है कॉल का भी, व्हाट्सअप का भी। आपको इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में इनकी डिलीवरी मिलेगी। बड़े माकूल से रेट किए हैं। आप मेरे व्हाट्सअप पे आ जाएं, जो भी इंशाल्लाह डिस्काउंट होगा मैं आपको बता दूँगा। अगर आपको इनमें से कोई भी बछड़ा पसंद आता है, ठीक है, आप उसका हमें कोई 10-20 हज़ार रुपया कर दें टोकन, और उसका ईद तक हमारे पास स्टे करेगा। जब हमारी अजीज़ कैटल फार्म का अपना माल डिलीवर होगा ना, साथ हम डिलीवर कर देंगे। और वो है तकरीबन अगले महीने की 10 दिन, यानी कि जो हम रखेंगे माल। उसके बाद इंशाल्लाह हम अपना माल जो है यहाँ से निकालना शुरू करेंगे। आप भी अपना बछड़ा इधर जमा करवा सकते हैं, यानी कि उतने दिन हम स्टे करवा सकते हैं। कोई इशू नहीं है कि आप अभी वसूल करें। जब कार्गो सारी जाएगी तो साथ में आपके बछड़े भी चले जाएंगे। ये अभी तारिक भाई आपको चेक करवाते हैं माल। माशाल्लाह ये सारा 2 दांत माल है, इनमें खीरा कोई भी नहीं है। ये दाने देख लें माशाल्लाह, कोई चीज़ नहीं है इनको, यानी कि जो नेचुरल चीज़ है वो आपको दिखा रहे हैं। झालर देख लें माशाल्लाह, नाप देख लें इसकी, और गुलाई चेक करें ज़रा। ये आ गया जी दूसरे नंबर पे बछड़ा। कुछ दाने हैं, बाकी इंशाल्लाह सेल परचेज़ का जो है ईद के करीब जाके सेल परचेज़ का काम करेंगे, जानवर बेचेंगे भी इंशाल्लाह। बाकी ये अपना अजीज़ कैटल फार्म का अपना माल है, खुद तैयार किया हुआ है। ये माशाल्लाह प्रिंट चेक कर लें ज़रा, नाफ झालर हर चीज़ के मामले में खूबसूरत, तंदुरुस्त, फुल एक्टिव, चौकस माल है। ईद तक इंशाल्लाह डिले कर सकते हैं, यानी कि ईद का जब माल जाएगा हमारा अजीज़ कैटल फार्म का, तो साथ इंशाल्लाह आपका जो माल है ये भी चला जाएगा। इनमें से जो भी बछड़ा आपको पसंद आ रहा है ना, आप उसका स्क्रीनशॉट जो है वो निकालें और मुझे व्हाट्सअप कर दें। आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो मैं इंशाल्लाह उसकी आपको बता दूंगा कि ये जी फाइनल आपके लिए इतने का बन जाएगा। ये माशाल्लाह इनकी गुलाइयाँ चेक करें ज़रा, कद काठ जैसे भी है, कलर जैसे भी है, लेकिन गोल है जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। माल खाया हुआ है इन्होंने, गुलाइयाँ बड़ी ज़बरदस्त है। कलर देख लें, डिफरेंट कलर है, कलर भी बड़ा खूबसूरत है, एक से बढ़कर एक कलर है। ये आप चेक कर लें ज़रा माशाल्लाह। ये चीज़ देख लें, एक से बढ़िया एकदम। सारे 2 दांत हो चुके हैं। ये रीज़नेबल प्राइस है, कोई यानी कि बहुत हमने वो व्यापारियों वाला हमारा काम नहीं है, जितने की कॉस्ट में पड़ते हैं। ये बड़े जानवर हैं 4, बड़े प्यारे प्रिंट हैं इनकी, झालरें देख लें माशाल्लाह। और कोई यानी कि इसमें हमारा प्रॉफिट नहीं है, जितने पैसों में हमें पड़ रहे हैं उसी रेट पे इंशाल्लाह इनको सेल आउट करेंगे। ये देख लें माशाल्लाह, कलर बड़े बछड़े हैं ये, वज़न के हिसाब से भी, कद काठ के लिहाज से भी। और ये चारों 2 दांत है, माल सारा ही 2 दांत है। इनमें कुछ 4 दांत है तारिक भाई? नहीं, 4 2 ही। 4 दांत कोई नहीं है, सारे 2 दांत हैं। कोई भी दोस्त कुर्बानी का शौक़ रखता हो, नंबर मेरा चल रहा है, कॉल का भी व्हाट्सअप का भी। एनी टाइम जब दिल करे आप कॉल करें, व्हाट्सअप पे मैसेज छोड़ें, स्क्रीनशॉट भेजें, इंशाल्लाह उसकी प्यार मोहब्बत के साथ जो है आपको रेट बता देंगे। ये थे जानवर जी जो आपको दिखाए हैं। इंशाल्लाह ईद के करीब जाके वो फिर सेल परचेज़ का भी करेंगे। बाकी ये हमारे पास ईद तक आप खड़ा जानवर करवा सकते हैं, इसका कोई इशू नहीं है। ये देखें माशाल्लाह प्रिंट जानवर का, गोलाई देखें पीछे से, फुल गोल है माशाल्लाह, कलर बड़ा खूबसूरत, हैवी बछड़े हैं, वज़न के लिहाज से ज़बरदस्त है। 7 मन मीट वेट में है ये, 7 मन से भी ऊपर। 7 मन मीट वेट इसका है। लाइव वेट पे जो माशाल्लाह 14 मन प्लस में है इस वक्त खड़ा। 2 दांत है। बाकी नंबर चल रहा है स्क्रीन के ऊपर जी। कोई भी किसी भी किस्म की मालूमात दरकार हो, आप इनमें से स्क्रीनशॉट मुझे व्हाट्सअप करें, मैं उसका इंशाल्लाह आपको प्यार मोहब्बत के साथ जो भी फाइनल रेट है हमारा वो आपके साथ शेयर करूँगा। अगर बात बन जाती है तो बेफिक्र होकर
20,000 का टोकन करवा दें। बाकी आप ईद से यानी कि 10 दिन पहले जब हम डिलीवर करेंगे उससे पहले आपने पेमेंट को क्लियर करनी है। जनवरी इंशाल्लाह आपकी सिटी में आपके दरवाजे के तक पहुँचेगा। अच्छा लगे दोस्तों से हमें शेयर ज़रूर करें, लाइक भी करें, कमेंट भी करें। आंधी तक इधर से भी आंधी बहुत चल रही है। आंधी काफ़ी है और तूफान की सूरत मट्टी सारी मट्टी से खराब अगर ये हो गई। व्यापारियों के पास होते तो इनको नहलाना था, गानियाँ मोरे लगाने थे, चमका के फिर आपके सामने पेश करते, तो इसी माल की जो शाइनिंग है बहुत ज़्यादा हो जाती। नहीं तैयार भी कर देंगे, लेकिन आज आंधी बड़ी मुँह जोर होगी ना, आज मतलब मट्टी इतनी आ रही है कि कोई हाल नहीं है। तूफान है, आंधी चल रही है, बहुत तूफान चल रहा है। और ये मट्टी भी हमने नई डलवाई थी, ये सारी इनके ऊपर पड़ गई बेचारों के। कोई मसला नहीं है। ये फिर काम ही ऐसा है, चलो सारे ख़राब हो गए ना, ये साफ़ सुथरे थे सारे। इंशाल्लाह जब इनको नहलाएंगे मोरे शोरे लगाएंगे तो टौर ही बदल जाएगी। बाकी नंबर चल रहा है जी, नंबर पे है आप ये चेक करें, ये साहिवाल का बछड़ा चेक करें, इसको खोल के लेके माशाल्लाह इसकी झालर ये है जी माशाल्लाह। अगेन तोरो मड़ा चेक करें ज़रा। तोरो मड़ा है, अच्छा बिशरा नाफ झालर क्या बात है माशाल्लाह। कोहान में पूरे SOPs पूरे हैं। बछड़ा पूरा नवाब बछड़ा है। ये अपना अजीज का तोरो गाँव का बछड़ा है। तोरो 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 तोरा हर तरफ से। हाँ जी, इधर हूँ लेके। ये चेक करें जी इसी माशाल्लाह। तरह जी हर जनवरी माशाल्लाह क्वालिटी के लिए चल बस बांध दे बांध दे। ये साथ में ये वाला बछड़ा माशाल्लाह, इसका भी चेक करें ज़रा। बड़ी झालर के मामले झालर में, नाफ में, और असील है, मारता भी कोई नहीं। बिल्कुल कोई नहीं मारता। इनके ऊपर भी बैठ जाए इंशाल्लाह आपके बच्चे खेल सकते हैं इनके साथ। ये कोई मारने चेक वाला कर, इसकी है हाइट चेक करें माशाल्लाह जी। हाइट भी बड़ी ज़बरदस्त है, प्रिंट भी बड़ा प्यारा है। प्रिंट भी बड़े प्यारा है। प्रिंट के लिहाज से सारी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हैं। ये वाले जो हैं हमारे 2022, ये मड वाले हैं अशरफ भाई के। ये हाँ बिल्कुल, ये 2 दांत हो गए हैं तो इसलिए इनको भी साइड लाइन किया है। ये भी इंशाल्लाह सेल करेंगे। और ये आगे भी अशरफ भाई के हैं। हाँ ये 4 बड़े बछड़े हैं। ये देख लें दाने माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक जानवर है। प्रिंट में असल में थोड़ा सा ये डिस्टर्ब हुआ है, आंधी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा आंधी है, हवा बहुत ज़्यादा मट्टी उड़ रही है बहुत ज़्यादा। मट्टी उड़ रही। चलो ठीक है फिर। ठीक है जी। बाकी किसी भी किस्म की मालूमात के लिए भाई आपका हाजिर है, कॉल करें, व्हाट्सअप करें, नंबर और पे बुकिंग कॉल करवाएं। हाँ बुक करवा दें, 20,000 दे दें। बाकी आपका जो है वो ईद से 10 दिन पहले जब माल डिलीवर करेंगे इंशाल्लाह आपके घर पहुंच तो जाएगा। आपके दरवाजे पर पहुंचने से पहले यानी कि पेमेंट आप उससे पहले हमें क्लियर करेंगे। ये ऑफ़र आपके लिए है, मज़ीद आए व्हाट्सएप पे।